माननीय प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के तहत हमारे बेटे प्रिंस कुमार सन ऑफ देशराज को ये किट मिली है। बहुत ही अच्छी टूल किट है। आप भी अपने बच्चों को विश्वकर्मा योजना के फॉर्म दें और इस योजना का पूर्ण लाभ उठाएं। ये हरेक कर्मचारी व कारीगर के लिए उपयोगी है।